सभी भाइयों को जय श्री श्याम। भाइयों, आज का काम फैक्ट्री में ही किया था। जो मैं मशीन चला रहा हूँ उसको बीडिंग मशीन बोलते हैं और मैं बीडिंग काट रहा हूँ ग्लास की। ये बीडिंग होती है जो ग्लास को फ्रेम में लगा के ग्लास के ऊपर लगाई जाती है। भाइयों, चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो। धन्यवाद।